Subscribe the Complete Computer Education channel and hit the bell icon to get the first notification of the videos. नमस्कार दोस्तों, द कंप्लीट कंप्यूटर एजुकेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम देखेंगे यदि आप फेस कर रहे हैं साउंड प्रॉब्लम अपने मोबाइल के अंदर, आपके मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है और आपने सारे ऑप्शंस को यूज़ कर लिया है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, तो उसके लिए हमारे इन ऑप्शंस को, इन स्टेप्स को फॉलो कीजिए। अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो 100% आप अपने मोबाइल में साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे बड़ी ही आसानी से हम इसको शॉर्ट आउट करेंगे, ट्रबल शूट करेंगे। तो सबसे पहले हमें 3-4 चीज़ों का ध्यान रखना है। आपको सबसे पहले चेक कर लेना है जो आपका मोबाइल का सॉफ्टवेयर है वो अप टू डेट है, वहाँ पर कोई डाउनलोड तो नहीं है। अगर डाउनलोड है अवेलेबल तो आप उसको अपडेट कर लीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिख के आ गया है योर सॉफ्टवेयर इज़ अप टू डेट। तो यहाँ पर हमें सॉफ्टवेयर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद हमें चेक करना होगा जो हमारी डिवाइस की मेमोरी है वो कितनी है, पूरी फुल तो नहीं है। यदि कुछ फुल है बिल्कुल, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर इंटरनल जो मेमोरी है वो तकरीबन 32 GB की है और यहाँ पे तकरीबन 30 GB जो है वो फुल है। तो यहाँ पर मेरा 2 GB खाली है, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपका पूरा मेमोरी, आपकी इंटरनल मेमोरी भरी हुई है तो उसको थोड़ा सा आपको खाली करना होगा। अब तीसरा पॉइंट हम देख लेते हैं। तीसरे पॉइंट में हमें चेक करना होगा, इसके बाद आपको चेक कर लेना है कि आपका साउंड जो है वो अवेलेबल है मोबाइल पर कि नहीं। तो इसके लिए आपको साउंड ऑप्शन पर आना होगा। साउंड ऑप्शन पर आने के बाद आपको सबसे पहले चेक करना है कि यहाँ पे साउंड मोड तो नहीं है। यदि यहाँ पर म्यूटेड है और टेम्परेरी मोड पर साइन तो नहीं है। यदि टेम्परेरी मोड पर भी साइन है तो इसको आपको टिक कर लेना है और साउंड वाले पे आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको नीचे आना है और डिटेल पर आ जाना है। और डिटेल पर आने के बाद यहाँ पर आपको वॉल्यूम देख लेना है, क्या इसका वॉल्यूम ठीक है, इसका वॉल्यूम खुला है या नहीं। अगर वॉल्यूम खुला नहीं है तो इसको आपको ओपन कर देना है। तो यहाँ पर ये इंटरनल और एक्सटर्नल चेक कर लेंगे सबसे पहले आप। यदि आपको यहाँ पर सारे ऑप्शन ठीक लगते हैं तो आपको लास्ट में जो ऑप्शन यूज़ करना है उसके लिए हमें जाना होगा डायलर पैड पर। और यहाँ पर डायलर पैड पर जाकर हम चेक करेंगे कि हमारा जो डिवाइस है उसका इंटरनल और एक्सटर्नल कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम तो नहीं है। इंटरनल स्पीकर और रिसीवर को चेक करना है। इसके लिए हमें डायलर पैड पर आना होगा और डायल करना होगा *#0*# और इसको डायल करने के बाद आप सर्विस मोड पर चले जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आके रिसीवर और स्पीकर को चेक करना है। तो सबसे पहले हम रिसीवर को चेक करेंगे। रिसीवर पर क्लिक करेंगे, आपको बीप की साउंड सुनाई देगी और यदि आपके मोबाइल से बीप की साउंड आ रही है तो इसका मतलब है आपका रिसीवर जो है वो ठीक ठाक काम कर रहा है। तो यहाँ पर बीप की साउंड आ रही है, मेरा रिसीवर ठीक है। इसके बाद हम बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद हमें चेक करना होगा स्पीकर को। तो स्पीकर पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर साउंड आना चाहिए। तो जहाँ पर अगर साउंड आता है तो स्पीकर भी हमारे मोबाइल का ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर साउंड आ गई है, इसका मतलब स्पीकर ठीक है। तो यहाँ पर मेरा रिसीवर और स्पीकर ठीक है वाइब्रेशन में और मोबाइल में कोई दिक्कत नहीं है हार्डवेयर की। अगर कोई दिक्कत है तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर की है। तो सॉफ्टवेयर के लिए मैं एक बार मोबाइल को रीसेट कर लूँगा। इतना करने के बाद भी अगर मोबाइल में साउंड नहीं आती है तो आपको लास्ट जो ऑप्शन यूज़ करना है उसके लिए आपको आना होगा सेटिंग के अंदर। और सेटिंग के अंदर आके यहाँ पर आपको सर्च करना होगा रीसेट। तो यहाँ पर मैं रीसेट टाइप कर देता हूँ और आपको सर्च करना होगा रीसेट। और जैसे ही रीसेट ऑप्शन आता है आपको लास्ट में अपने मोबाइल की सारी सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए ऑटो फैक्ट्री रीसेट आ चुका है और यहाँ पर आपको सिर्फ ऑल सेटिंग्स को ही रीसेट करना है। तो यहाँ पर रीसेट पर आके आपको जो सेटिंग्स हैं उसको रीसेट कर देना है और उसके बाद मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेना है। और जहाँ तक है आपकी 100% जो प्रॉब्लम है इन स्टेप्स को फॉलो करके सॉल्व हो जाएगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।